एक्सपायरी जानना ज़रूरी है कि अगर आपको एक बार ओपन कर ले तो इसको क्या करना है ना, 7 दिन के अंदर ही इसको इस्तेमाल करना है। अगर कुछ बच जाता है तो इसको फेंक देना है, इस्तेमाल नहीं करना है। नमस्कार दोस्तों, मैं शिव सुंदर स्वागत करता हूँ सबको हमारे चैनल द मेडिकेयर में। दोस्तों आज एक नई प्रोडक्ट के साथ आप लोग के सामने हाजिर हूँ। दोस्तों आज जिस सस्पेंशन के बारे में बात करने वाले हैं वो है दोस्तों ऑगमेंटिन डीडीएस, जो कि जीएस के कंपनी के द्वारा बनाया गया ये वाला जीएस कंपनी द्वारा बनाया गया ये वाला प्रोडक्ट है, जो कि ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड, जो कि जीएसके है। ठीक है, तो फिर आज हम बात करेंगे कि ऑगमेंटिन डीडीएस में आखिर होता क्या है, ठीक है, कैसे यूज किया जाता है, कहाँ यूज किया जाता है, किस चीज़ के लिए यूज किया जाता है। तो आगे पूरा देखते रहिए, बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेबल होने वाला है आप सबके लिए। और जो लोग नए हो, काफ़ी लोग ऐसे हैं जो लोग वीडियो देख रहे हैं पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, और जो लोग नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और जिन लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो प्लीज़ यार इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फिर बिल्कुल भी देर नहीं करते हैं, बिल्कुल वीडियो को चलते हैं, वीडियो को पूरा शुरू करते हैं। दोस्तों इसके पहले मैं बता दूं आपको इसमें क्या क्या कौन सी चीज़ें इसमें रहता है। दोस्तों इसमें एक आपको डिस्टिल वाटर मिल जाएगा, उसके साथ साथ एक ये वाला जो पाउडर है, ठीक है, पाउडर फॉर्म में ये आपको यहाँ पे ऑगमेंटिन डीडीएस मिलेगा, जो कि आपको पाउडर फॉर्म मिलता है। इसको आप आर करके डिस्टिल वाटर आर करके मिक्स करके आपको सस्पेंशन बनाना है। कैसे बनाना है आगे जाके बता रहा हूँ, पूरा दिन तक जरूर देखते रहिए। बात करते हैं इसके अवेलेबिलिटी के बारे में। लगभग हर मेडिसिन शॉप में ये आपको इजीली अवेलेबल हो जाता है। ठीक है, इसके प्राइस के बारे में बात करते हैं। प्राइस कितना है दोस्तों, 157.30 रुपीज़, ऑलमोस्ट यानी कि 157 रुपीज़। ठीक है, इसमें क्या क्या मॉलिक्यूल रहता है, क्या कौन सा मॉलिक्यूल रहता है इसमें। अमोक्सिलिन रहता है जो कि, और पोटेशियम क्लार्बोनेट रहता है। अमोक्सिलिन रहता है, ठीक है, 400 mg का रहता है, और उसके साथ साथ दोस्तों रहता है पोटेशियम क्लार्बोनेट जो कि 57 mg का। ठीक है दोस्तों, ज़्यादातर इस दोनों जो कंपोजिशन है, ठीक है, उसके काम क्या होता है ना, एंटी बैक्टीरियल की तरह काम करता है, यानी कि बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय करता है, एंटी बैक्टीरिया की तरह ये काम करता है। पे जो ये पाउडर फॉर्म है, ठीक है, इसके साथ डिस्टिल वाटर जो कि दिया हुआ 30 ml का। ठीक है, तो क्या करना है ना, इसको सस्पेंशन कैसे बनाना है यहाँ पे भी आपको लिखा हुआ है, पूरी क्लियर तरीके से लिखा हुआ है। आप चाहे तो इसको पढ़ के भी आप प्रिपेयर कर सकते हो। ठीक है, इसकी बात करते हैं कैसे करना है ना। ये जो है डिस्टिल वाटर है, ठीक है, ये 30 ml का डिस्टिल वाटर, इसको पूरी तरह से पहले सेक कर देना है, ताकि कहीं किस जगह पे जमी ना रह जाए। ठीक है, पूरी तरह से सेक करना है। उसके बाद क्या करना है, और दोस्तों सेक करने के बाद क्या करना है, अगर सेक कर दोगे तो वो जो जमी हुई जो चीज़ होगा वो क्लियर हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद क्या करना है, ये जो मार्क तक दिया हुआ है, ठीक है, वहाँ ये जो मार्क तक दिया हुआ है वहाँ तक आपको पानी फिल करना है। ठीक है, उसके बाद क्या करना है, इतने तक पानी भरने के बाद क्या करना है ना, पूरी तरह से सेक करना है। सेक करने के बाद क्या करना है, अगर आप सेक करोगी तो ये जो पाउडर फॉर्म है ये पानी से अच्छी तरह से डाइल्यूट हो पाएगा, यानी कि मिक्स हो पाएगा। ठीक है, जो कि आपकी मेडिसिन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट देता है इसके। तो मिक्स हो जाएगा पाउडर, तो और सस्पेंशन बनने के बाद इसको 3-4 मिनट रख दे बाहर, और उसके साथ साथ क्या करना है ना, 3-4 मिनट रखने के बाद और पिलाने से पहले भी और एक बार सेक कर ले। सेक करने के बाद आप इसको बच्चों को पिला सकते हैं। पे और एक चीज़ लिखा हुआ है यहाँ पे कि अगर आप इसको, एक ड्राई सिरप है, ठीक है, ड्राई सस्पेंशन हो, तो क्या करना है ना, इसको अगर आप इस्तेमाल कर रहे हो, ओपन करके तैयार करके इस्तेमाल कर रहे हो, तो इसको क्या करना है ना, रेफ्रिजरेटर में रखना है। ठीक है, रेफ्रिजरेटर में रखना है, और 7 दिन के अंदर ही इसको इस्तेमाल करना है। दोस्तों अगर ये 7 दिन के बाद भी अगर बचता है, ठीक है, अगर 7 दिन के बाद थोड़ा ज़्यादा बच जाता है, तो इसको क्या करना है ना, फेंक देना है, यूज नहीं करना है। यहाँ पे साफ लिखा हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है, इसको रेफ्रिजरेटर में रखना है और 7 दिन के अंदर ही इसको इस्तेमाल करना है। इसका डोज की बात करें तो क्या करना है ना, जो 1 साल से ऊपर के बच्चे हैं, ठीक है, उनको क्या करना है ना, 5 ml करके देना है, दिन में 2 बार देना है। और मेरी मानना ये है कि ये सिरप को बिना डॉक्टर की परमिशन में बिल्कुल भी ना दे, और कितनी मात्रा में लेना है, अगर जितनी मात्रा में डॉक्टर आपको बोलेंगे उतनी मात्रा में ही लेना चाहिए। अगर इसके यूज की बात करें तो ये क्या होता है ना, जब भी आपकी बच्चों को, ठीक है, जब भी आपकी बच्चों को क्या होता है ना, ये एक एंटीबायोटिक है, ठीक है, जो बैक्टीरिया को नष्ट करता है, बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय करता है। ये जब भी आपकी बच्चों को, ठीक है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, लाइक क्या कहाँ पे, ईयर पे होता है, नोज पे होता है, थ्रोट पे होता है, थ्रोट इन्फेक्शन वगैरह हो जाए, नोज इन्फेक्शन होना, ठीक है, लंग्स इन्फेक्शन होना है, टीथ व स्किन, यूरिनरी ट्रैक्ट, ये सारे चीज में अगर आपको
मतलब क्या बैक्टीरियल इन्फेक्शन देखने को मिलता है। अगर आपकी डॉक्टर आपको ट्रीटमेंट करते हैं, मतलब डॉक्टर आपको एडवाइस करते हैं ये लेने के लिए, तो आप इस्तेमाल वहाँ पे कर सकते हो। मतलब क्या बोलूँ कि ये जो मतलब जो टीबी है, ठीक है, ट्यूबरकुलोसिस जो टीबी है उसके लिए भी ये मतलब इस्तेमाल किया जाता है। उसको ट्रीट करने के लिए भी ये ऑगमेंटिन डीडीएस का इस्तेमाल किया जाता है। जो सारा कुछ लक्षण बताया, ठीक है, उसको ठीक करने के लिए एंटीबायोटिक को देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। ये ऑगमेंटिन डीडीएस जो कि बहुत ही ज़्यादा बेहतर है उस सब की लक्षण को ठीक करने के लिए। तो बात करते हैं ये काम कैसे करता है। तो जो आमोक्सिलिन होता है, ठीक है, वो एक प्रकार के एंटीबायोटिक है जो कि क्या करता है ना, जो मतलब जो बैक्टीरिया होता है उसकी जो फॉर्मेशन को रोकता है, ताकि इसका जो मतलब जो ग्रोथ नहीं हो सके, बैक्टीरिया में ग्रोथ नहीं हो सके, बैक्टीरिया धीरे धीरे डिस्ट्रॉय हो सकता है, ठीक है। इसके साथ साथ जो पोटेशियम क्लावोनेट है, ठीक है, ये क्या करता है, ये एक प्रकार के इनिवेटर है जो कि क्या करता है ना, जो बैक्टीरियल एक्टिविटी है, ठीक है, बैक्टीरियल जो एक्टिविटी है उसे ये कम करता है। उसके साथ साथ दोस्तों जो अमोक्सिलिन है उसको उसकी एक्टिविटी को ये ग्रोथ करता है, ठीक है, जो कि जिससे क्या होता है ना, जो आपकी जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन रहता है बॉडी में वो धीरे धीरे कम हो सके, आपको रिलीफ मिल सके। कुछ मतलब नॉर्मल साइड इफेक्ट भी कुछ होता है, जैसे कि नाउजिया हो गया, वोमिटिंग हो गया, ठीक है, एब्डोमिनल पेन भी कभी कभी देखने को मिलता है, डायरिया भी होने का चांस रहता है, एलर्जी वगैरह भी रहता है, कुछ मेडिसिन खाने से एलर्जी रहता है कुछ पेशेंट को, तो एलर्जी होने का भी चांस रहता है। उसके साथ मतलब स्किन में रैशेस आ जाता है। अब एक प्रिकॉशन की बात करना चाहूँगा कि अगर मतलब डॉक्टर इसको प्रेस्क्राइब करते हैं, ठीक है, इसको यूज करने से पहले अपने जो डॉक्टर है, ठीक है, जो चाइल्ड के जो डॉक्टर है उसको पूरा एंटायर हिस्ट्री जो है मतलब बच्चों का वो बताना जरूरी है कि अगर किसी प्रॉब्लम है, हार्ट प्रॉब्लम है या फिर ब्लड डिजीज है, डिजॉर्डर है, ठीक है, बात डिफेक्ट कुछ है या फिर एयर ऑब्जेक्शन कुछ रहता है, लंग्स में कुछ प्रॉब्लम रहता है, ठीक है, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, ये सब सारा कुछ अगर प्रॉब्लम हो रहा है बच्चों को, तो ये मेडिसिन अगर इस्तेमाल करने के लिए डॉक्टर प्रेस्क्राइब करे तो उससे पहले आपको ये सारे चीज़ जो हिस्ट्री है उसको बताना जरूरी है, ताकि डॉक्टर क्या करना, डॉक्टर इसके ऊपर मतलब इन्वेस्टिगेशन करके आपको सही दवा दे सके, आपको सही सलाह दे सके। फिलहाल ये सारा कुछ था ऑगमेंटिन डीडीएस के बारे में। ऑगमेंटिन डीडीएस जो ड्राई सिरप है उसके बारे में इन्फॉर्मेशन अगर आप लोग को अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी ये वीडियो को पूरी अपने दोस्त और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। और आप लोगों को अच्छा लगा तो वीडियो में कमेंट करके बताइए। अगर आप लोग कुछ डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ भी सकते हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।